ऑल द बेस्ट, परसों मिलते हैं। ऐसा करो पहलगाम एक्सट्रीम वाला नहीं, ये जो है इसको हम बोलते हैं कश्मीर में बच्चू, इसका टाइम बहुत ज़्यादा निकलता है। हमारा वो दूसरा वाला आता है इसके लिए असल में, पर इनको दिल्ली बना यहाँ पे भी ये मिल जाती है। इसके लिए बारबेक्यू के लिए यही यूज़ होते हैं। बारबेक्यू के लिए, हाँ बारबेक्यू के लिए ला रहे हैं। और हम ये कांगड़ी में यूज़ करें तो इसका बहुत अच्छा है। इसको हम वो दे रहे हैं, वो थोड़ा इसको एयर
पजामा ले गए मेरा। उसका तेरा नहीं है, दुकान वाले का। अच्छा ठीक है, अभी तुम्हारे घर पे जाने ही हमें, अभी देखना हम हर चीज़ ले लेंगे, फिर हम कहेंगे दुकान वाले की है। अभी रुको जरा, सबर रखो। पैसे दो बस, बाकी आप बहुत मजा आ रहा था। ये क्या मस्त ऐसे मतलब भाप दे रहा है। बोलो तो। कांगड़ी के बारे में क्या बोल रहे हो? कांगड़ी आज पूरी हीट है ना, मॉर्निंग में हमारी गर्मी और क्या गर्म माहौल था। अब ये पता नहीं क्या हो गया, शायद लोग आ गए ना तो ऊपर पालने भी का बस वो आप लोगों के लिए था, सबको नहीं मिलेगा। सब्र तो रखो। श्रीनगर में स्नोफॉल हो रही है और यहाँ पे आप देख रहे थे धूप। क्या बोलना चाहेंगे? ऊपर वाली की मस्ती है, वो जो चाहे सब चाहे। शायद हमारी हमने कल बहुत देखा था रात को। बोल रहा है अभी आपका पेट नहीं भरा, अभी और ठूस ठूस के देगा। बस ना का सब्र तो जा रहे हैं हम। और मेमोरी देख क्या करेगा। अच्छा उधर कैसा जाए? क्या हुआ गाड़ी को, क्या हुआ?